guys, welcome to Desi Girl Traveler and welcome to my new house. So in the past few months, I have changed a couple of houses and I can say that I have been fortunate because I'm getting to do more of these house tour videos. So I've recently moved into this house and I have done the entire interior of this house. Bahut sari furniture is ghar mein pehle se the. So a little bit of my stuff I have moved in from previous house to this one. And by the way, before I start, let me introduce you to a new member in my house. Aru! I don't know where is she. So I've got a Persian cat. Her name is Aru. She's here somewhere. So aap logo ko dekhne ke liye mil jayega. So let me first take you to the entrance of this house. Okay, before you guys ask me, maine ye ghar kharida nahi hai. It's a rented apartment. So this is the entrance to the house. Entrance के बाद obviously living room आता है, so this is my living room in which I have put that bookshelf. I think वो मेरी पुरानी वीडियो में भी थी, because I have carried that. Then my mandir, here is the sofa वाला corner, and this is my most favorite corner. I absolutely love this corner. ये मेरे पास पहले से था this one, तो मैंने इसको paint किया, and then I have put two planters here along with the plants. So there are two elephants for all good luck. Let me show you like one by one. मैं थोड़ा पीछे move कर देती हूँ तो ज़्यादा अच्छे से यहाँ से दिखाई देगा. There's another plant here at the entrance only. This I have from the previous house. This is the dining space. So I have like put some money plant in this. My dining table is old. The rest of all the furniture, what I did, that when I was shifting, because I was now 1.5 months away, I was shifting. तो ऑब्वियसली कोरोना के टाइम पे इट वॉज लाइक आई वॉज फाइंडिंग इट लिटिल रिस्की टू यू नो कैरी द एंटायर सेटअप एंड फर्नीचर एवरीथिंग. तो मैंने क्या किया, सारे फर्नीचर्स मैंने बेच दिए, सेकेंड हैंड सबको बेच दिया. एंड देन आई गॉट अ फ्यू न्यू फर्नीचर इन दिस हाउस. या ये डाइनिंग टेबल पुराना ही है. दिस वन आई हैव अ स्मॉल टीवी हियर. एंड द मोस्ट फेवरेट पार्ट ऑफ दिस हाउस, लाइक मेरा सबसे जो फेवरेट है ना, वो है किचन. Tiny cozy kitchen. Okay, so here is Arya. Aru, tu so kyu rahe hai idhar pe? You want to say hi to the camera? You want to say hi to the camera? Is it your favorite place? Udhar bhi ek balcony hai which I am yet to do the setup and all. This is my favorite thing in the kitchen. चाय के मग, कॉफी मग, यू कैन सी दिस वन इज माई फेवरेट. जी इंस्टाग्राम पे इस कॉफी मग के बहुत सारे स्टोरीज डालती हूँ, तो आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने पूछा कि कहाँ से लिया है, तो मैं एक लिंक डाल दूंगी, वहाँ से यू कैन परचेज इट. बस यही है, लाइक अ सिंपल सेटअप. एंड दिस हैज बीन माई एम नाउ, इस पूरे फ्रिज पे मुझे अपने ट्रैवल कर करके फ्रिज मैग्नेट्स इकट्ठे करने और इस पर लगाने हैं. Three balconies in this house. So एक तो ये किचन से है, छोटी सी बालकनी है. Then I have one balcony in the living area. Let me remove the curtain. आरु तो दब जाएगा. She's not letting me shoot. This is a plant I put here. I'm yet to do like more in this balcony. तो इसको मैं अभी cover कर देती हूँ next video के लिए. Here I have the Bhagwan ji, and next to that is the bookshelf. This I have already featured in my previous videos. So you know, along with this money plant, this Buddha ka jo wall hanging hai, I love it. Like ye dono saath mein mujhe bahut zyada acche lagte hain. So this was the living room, kitchen and the dining area. Let me now take you to my room. This is the room, bedroom. I haven't done too much of setup in this, as in it's like basic, and that's exactly how I like it. तो जितने भी प्लांट्स एंड डेकोरेशन एवरीथिंग आई हैव इट्स इन द लिविंग रूम. एंड द
at this along with the bed I have this corner mein mere cat ka litter hai. So I put this litter inside the room only because raat ko when I shut the door to where will I keep her? My cat, she's still here. Look at her yoga posture mein. What yoga are you doing? I've also got one humidifier yahan pe. And this humidifier was very much important for me because mujhe dust se bahut zyada allergy hai. Somehow I don't know kyun ye bahut zyada mujhe breathing issue aajkal hone lagi hai. More like I'm coughing all the time, not because of corona, because of dust and all. तो इसके लिए आई ऑर्डर्ड वन ह्यूमिडिफायर. तो सो ये जो सेटअप है ये वॉल पे मैंने पहले किया था एंड दिस थिंग आई ब्रॉट लेटर अलॉन्ग विद माई कैट. तो कहीं जगह नहीं मिला तो आई पुट इट हियर एंड ऑल्सो आई वॉन्ट टू कीप हर लाइक वेरी क्लोज टू मी ऑलवेज. मेरी आंखों के सामने रहने चाहिए वो. एंड बाय द वे आई हैव ऑल्सो गॉट अ न्यू मैट्रेस फॉर दिस रूम क्योंकि ये वाला जो मैट्रेस है ना इट्स लाइक पुराना थोड़ा. इट हैज बिकम ओल्ड एंड आई थॉट ऑफ बाइंग अ न्यू मैट्रेस. तो बैक एक बहुत ज़्यादा हो रही है आजकल मुझे. सो आई ऑर्डर अ न्यू मैट्रेस. ऑर्थोपेडिक मैट्रेस है और मैं उसकी अनबॉक्सिंग भी कर दूंगी इस वीडियो में भी सो दैट यू गाइस गेट टू गेट एन आइडिया. लाइक अदरवाइज फिर से आप पूछोगे कि कौन सा मैट्रेस लिया नहीं लिया तो मैंने सोचा कि मैं अनबॉक्सिंग भी कर दूंगी इस वीडियो में. लेट मी शट द डोर अदरवाइज माय कैट विल रन अवे. सो दिस इज द न्यू मैट्रेस आई हैव गॉट. इट्स कॉल्ड एमा EMMA. पहले मैं इसको अनबॉक्सिंग करती हूँ उसके बाद मैं इसके बारे में बहुत कुछ बताना चाहूंगी. डोंट वरी स्लीप हैप्पी. अच्छी नींद के लिए आई हैव अ सॉल्यूशन नाउ. और मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि पहली बार आई गेस मैं किसी भी वीडियो में एक प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग कर रही हूँ. तो ओके ये यस्टरडे इट केम तो मैंने इसको सैनिटाइज कर दिया है. इट्स लाइक आई हैव टू गेट अ सीजर बिट. This is the mattress and it's a compact mattress as in when I cut this ye apne aap swell hoke bada hoega and then it will form the shape. It's 8 inches king size. Okay, let me take it out. They have also sent a cutter जिससे मुझे आई थिंक आई हैव टू इसको तो पहले ये रैपिंग हटानी पड़ेगी इसकी. ज़्यादा टाइट पैकेजिंग है उसकी वजह से ये बहुत कंप्रेस्ड होता है. तो मैट्रेस के साथ प्रॉब्लम होती है ना दैट When you order a normal mattress, वो proper एक shape form करके आता है तो उसको carry करना बहुत difficult होता है. But I think I like this one because first of all carry करना was easy. मैं तो मतलब delivery तो करवा दी गई थी mattress की but वहाँ से भी यहाँ घर के अंदर लेके आना was easy for me. So the moment I cut the plastic, so it started expanding. Okay. It is forming the shape now. मैं इसको बेड पे रखती हूँ. So I've already installed this mattress here. बेड पे रख दिया इसमें. इसमें एक कवर है which I have to remove. तो वो मैं बाद में करती हूँ. And one thing I liked about this mattress is इसमें zipper है. So here is the zipper. Yeah. So this is the zipper. कभी मुझे ये mattress, I mean if I end up making it dirty. तो मैं इसका कवर निकाल के इसको वॉश कर सकती हूँ. थोड़ी देर के बाद मैं इसको पैकेट निकालूंगी एंड देन आई विल अरेंज द होल थिंग अगेन. सो द रीज़न आई ऑर्डर दिस मैट्रेस इज बिकॉज मुझे आजकल बैक में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है लाइक बैक एक आई गेट. तो इस मैट्रेस में दे से दैट स्पाइन अलाइनमेंट बहुत सही रहेगी और बैक में एक नहीं होगा. ओके सो लेट मी सिट हियर ऑन माय न्यू मैट्रेस. इसको मैं थोड़ी देर के बाद ये प्लास्टिक हटाऊंगी. बट सर्टन थिंग्स आई कैन टेल यू अबाउट दिस मैट्रेस जितना मैंने इसको देख के समझा है कि ड्यूरेबल तो बहुत ज़्यादा लग रहा है. सो इफ द ब्रांड क्लेम्स दैट इज हाईली ड्यूरेबल मैट्रेस आई कैन टोटली से दैट लुकिंग एट इट. एंड इसका जो ये फैब्रिक है ना दिस वन इट्स वेरी ब्रीदेबल फैब्रिक.
And what I loved about this mattress is the deal. They give you 100 days का trial. Can you just imagine that? तो आप इसको use करो and if in case you are not satisfied or something, they have hassle free return and exchange. तो इस पर मैं कुछ दिनों तक सोती हूँ, दो चार हफ्तों तक, और फिर उसके बाद मैं review करूँगी. Anyway, अगर आपको ये mattress चाहिए, इस mattress की भी link मैं डाल दूंगी description में in case you want to order. तो अभी चलते हैं मेरे studio में, which is just next to this room. This is office cum studio जहाँ पे मैं अपने आजकल जितने भी videos हैं वो shoot कर रही हूँ. इसको मैंने decorate तो किया है, but I still need to do a little bit of changes to this place. Let me turn the camera and show you. Where I edit all my videos. This is what defines me, travel the world. So I put a wall decal here, and there is a money plant, then my journal. Bas ye Sai Baba hai wahan pe raksha karne ke liye. Jo silver play button. This is again travel around the world. So you guys would see this as a backdrop in most of my videos. Then this is from my old studio. I want to get rid of this anyway. मेरे को ये wall like ये space blank चाहिए for my photo shoot and all. So there's a couch यहाँ पे जहाँ बैठ के मैं video shoot करती हूँ. Who recognizes this bag? ये वाला जो backpack है, मेरे पुराने सारे videos में I used to carry this. So I absolutely love this one. Cute ना? And then I have put this white curtain this time. White से एक तो क्या होता है ना, घर में एरिया अगर आपको बड़ा दिखाना है छोटे एरिया को भी, तो ट्राई टू पेंट द वॉल वाइट. वाइट कर्टन डालने से वो स्पेस बहुत बड़ा दिखने लगता है. एंड देन हियर आई हैव द बालकनी. बालकनी में मैंने बहुत सारे प्लान्स डाल रखे हैं, बट आई वांट टू डू अ सेपरेट वीडियो फॉर माय बालकनी टूर, बिकॉज यहाँ पे भी प्लान्स के अलावा भी मुझे बहुत सारी चीज़ें हैं दैट आई वॉन्ट टू डू. तो बाद में इसकी एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी. आई एब्सोल्युटली लव डेकोरेटिंग द स्पेस. तो ये जो घर है ना, इट्स एंटायरली लाइक इट डिफाइंस मी. और अगर मैं डिफरेंस की बात करूँ ना, तो पहले यू मस्ट हैव नोटिस अ लॉट ऑफ कलर्स इन माई हाउस. यहाँ पे इतने ज़्यादा नहीं है, मोस्टली जो मैंने थीम रखा हुआ है इस बार वाइट एंड ब्लू का. सी द काउच इज ब्लू, द सोफा यू सॉ दैट वाज ब्लू, आई एम वेयरिंग वाइट एंड ब्लू, आई लव ब्लू कलर. तो बस यही था. इट्स 2:30 ऑलमोस्ट, सो आई एम गोइंग टू प्रिपेयर माई लंच नाउ. तो वीडियो को लाइक कर देना, और पूरे घर में जो आपको सबसे जो अच्छी चीज़ लगी ना, जो भी एक कॉर्नर दैट यू ऑल्सो लव्ड सो मच, तो मुझे बताना कॉमेंट में. आई लव टू हियर दैट फ्रॉम यू गाइज. एंड आई होप कि आपको ये मेरा घर बहुत ज़्यादा पसंद आया. तो बस आई सी यू गाइज द नेक्स्ट एपिसोड. अंटिल देन, टाटा. What are you doing? मुझे ये साफ करना है. What are you doing? Come out. चलो बाहर आओ, चोट लगेगी. आजा बाहर, आजा. तूने हाय बोलो सबको. हाय बोलो. ओ बदमाश, बोलो हाय. माय नेम इज आर्या. माय नेम इज आरू एंड आई एम गोइंग टू ट्रैवल विथ हर. टेल टेल एवरीबॉडी. टेल एवरीबॉडी. देखो कितना शैतान है, कितना शैतान है, कितना शैतान है. आर्या विल बी फ्री विद देसी गर्ल ट्रैवलर्स वीडियो. बोले ऐसा. सो आई एम रियली प्लानिंग टू टेक हर आउट लाइक ट्रैवलिंग के लिए. कोशिश कर रही हूँ मैं. शी जस्ट गेटिंग रेस्टलेस. ओके, से बाय टू एवरीबॉडी. से बाय. से चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे देखते रहना. इंस्टाग्राम पे फॉलो करना, क्योंकि मेरी बहुत सारी स्टोरीज आती है इंस्टाग्राम पे. ओके चलो से सा टाटा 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 चलो.